पार्ट 1 वीडियो में था, मैंने आटा गूँथ के रख लिया था। अब पार्ट 2 में हम ये देखेंगे इसको हम ब्रेड कैसे बनाते हैं। तो ये देखिए अच्छा सा फर्मेंट हो गया है ये। अब मैं इसको किचन स्लैब में रख के अच्छे से गूँथ लूँगी और अच्छे से फिर इसको बेल लूँगी। मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आप लोग की ब्रेड कैसे बनी है, फ़ोटो शेयर कीजिए। ये देखिए मैंने इस तरीके से इसको सील कर दिए सारे एंड। मेक श्योर कि ये कहीं से भी ओपन नहीं रहना चाहिए। अच्छे बाद इसको एक ग्रीस लगे हुए टिन में मैंने रख दिया था फर्दर फर्मेंटेशन के लिए, कपड़े में ढक के फॉर 20 मिनट के लिए। और ये देखिए कितना अच्छा फ्लफ हुआ है। पहले मैंने अवन हीट पे लगा रखा था फॉर 180 डिग्री और मैं इसको अब रख दूंगी अवन पे। 20 मिनट बाद देखिए परफेक्टली बेक हो चुकी है। फिर अब मैं इसमें ऊपर से बटर लगा के इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दूंगी। उससे पहले इसको नहीं निकालना है। और फिर आप इसको अपनी फैमिली के साथ खाइए, सब बहुत खुश होंगे। बाय, थैंक यू।